हेलो दोस्तों, मैं नमन जसवाल आपको स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल स्टडी विद नमन पर। तो आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं एसएससी दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल असिस्टेंट वायरलेस ऑपरेटर की जो वैकेंसी थी, उसमें जो आपका जो अपने अप्लाई किया था उसका अभी तक टाइपिंग टेस्ट नहीं हुआ है। ठीक है, तो जो आपका टाइपिंग टेस्ट होने वाला है उसकी एग्ज़ाम डेट है 17 से 19 अक्टूबर। ठीक, आपने अप्लाई कब किया था? आपने अप्लाई किया था इस पोस्ट के लिए 8/7/2022 को। लास्ट डेट थी 29/7/2022। ठीक, अब जाके इसका जो है टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। ठीक है, एसएससी दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल का। ठीक, इसका स्किल टेस्ट हो चुका है, पेपर हो चुका है, आंसर की आ चुकी है, रिजल्ट आ चुका है। बस आपका जो है टाइपिंग टेस्ट अभी बाकी रह गया है। तो टाइपिंग टेस्ट के लिए आज जो है आपका एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया टाइपिंग टेस्ट वालों का। ठीक है, टाइपिंग टेस्ट अब होने वाला है 17 से 19 अक्टूबर। ठीक है, जिसका एडमिट कार्ड जारी हो गया है। तो बस आपको यही बताना था कि आपका एडमिट कार्ड जारी हो चुका है। अगर आपने अभी तक जाकर चेक नहीं किया तो फटाफट से चेक कर ले अपना एडमिट कार्ड। ठीक है, तो आपको चेक कहाँ करना है, तो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे, वहाँ से आप विजिट करके अपना एडमिट कार्ड चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। उम्मीद है आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई होगी और आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा। अगर अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको मैं कोई भी अपडेट हुआ करे तो फटाफट से पहले ही दे दिया करूँ। ठीक है, तो आप फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।